नमस्कार प्यारे दोस्तों, मैं डॉक्टर विवेक, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम आपको बताते हैं कि जो लोग जिनको उबासी या यूरिन ज़्यादा आती है या उससे जो लोग परेशान रहते हैं या फिर जो मेंटली रिटार्टेड रहते हैं या बैठ कर काम करते हैं, इंजीनियर हैं, डॉक्टर हैं, उनको बहुत ज़्यादा उबासी आती है। मतलब आलसपन लगा रहता है, कुर्सी पर बैठ के काम करते हैं तो दिन भर मुंह फाड़ते रहते हैं, उबासी आती। तो उसके बारे में आज हम कुछ होम्योपैथी मेडिसिन बताऊंगा जिससे आपकी जो उबासी है, सुस्ती है, बिल्कुल सही हो जाएगी और आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। चलिए शुरू करते हैं उबासी की होम्योपैथी दवाई। जानते ही हैं कि उबासी कई लोगों को आती है, खाली बैठे हैं तब भी आती है या फिर उनको कोई और समस्या है उसके कारण भी उनको उबासी आती ही रहती है। दोस्तों कहीं कहीं पर देखा गया है कि पैथोलॉजिकली कुछ ना कुछ चेंजेस होते हैं जिसकी वजह से उनको उबासी ज़्यादा आती रहती है। जिनके अंदर हीमोग्लोबिन दोस्तों जिनके अंदर हीमोग्लोबिन कम होता है यानी एनीमिया होता है या फिर जिसके अंदर कैल्शियम, विटामिन डी, विटामिन्स और मिनरल्स की कमी होती है, उनको ज़्यादातर लोगों को सुस्ती और उबासी छाई ही रहती है। दोस्तों कभी कभार देखा है कि जो लोग मानसिक मतलब शरीर से तो बेटर है परंतु मानसिक रूप से ज़्यादा वीक हो जाते हैं, क्योंकि दोस्तों उनका मानसिक प्रेशर जो होता है मतलब काम करने का जो होता है तो उसमें वो बिज़ी रहते हैं, जिसकी वजह से उनकी प्रॉपर नींद नहीं हो पाती या फिर उनका अच्छे से खान पान अच्छा नहीं रह पाता, जिसकी वजह से उनको ये सब दिक्कतें आती हैं। शरीर तो थक जाता है परंतु किसी किसी का ऐसा होता है कि जो लोग ज़्यादा वर्क करते हैं मन थक जाता है, मतलब मानसिक तनाव हो जाता है और शरीर नहीं थकता है, इसलिए वो लोग उबासी वगैरह लेने लगते हैं। दोस्तों अब हम कुछ होम्योपैथी मेडिसिन के बारे में बताते हैं जिससे आपकी जो उबासी है, सुस्ती है, बिल्कुल 15 से 20 दिन में बिल्कुल सही हो जाएगी और उससे आप बिल्कुल सही हो जाएंगे। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों होम्योपैथी के बारे में। पहले नंबर पर दोस्तों होम्योपैथी मेडिसिन आती है लाइकोपोडियम 30 पोटेंसी में। दोस्तों लाइकोपोडियम 30 पोटेंसी में आपको दोपहर के समय आपको लेनी है, सिर्फ 2 बूंदें लेनी है, चाहे आप 1 चम्मच पानी में डाल के ले लें या फिर डायरेक्ट टंग पे खाना खाने के बाद ले सकते हैं। दोस्तों ये दवाई कम से कम 15 से 20 दिन तक आप लें, जिससे आपको उबासी या सुस्ती जो भी अंगड़ाई या फिर इससे करते रहते हैं, यूरिन ज़्यादा आती तो आपकी वो सब दूर हो जाएगी। दोस्तों दूसरे नंबर पर आती है हमारी एकोनाइटम। दोस्तों एकोनाइट 30 पोटेंसी में आपको दिन में 2 बार लेनी है, सवेरे 2 बूंद और शाम को 2 बूंद। दोस्तों जिनके अंदर हीमोग्लोबिन की कमी होती है या फिर कुछ ना कुछ ऐसे मिनरल्स कम रहते हैं जिसकी वजह से उनको ये सब प्रॉब्लम्स आती है, उसके लिए एकोनाइट 30 बहुत ही अच्छी और इफ़ेक्टिव कारगर दवाई होती है। दोस्तों और जिन लोगों को ज़्यादातर हीमोग्लोबिन की कमी होती है या फिर ऐसे लोग जो बैठकर काम करते हैं, मानसिक तनाव ज़्यादा रहता है, उनके लिए एसिड फॉस 30 पोटेंसी में आपको दोस्तों यूज करनी है। सवेरे शाम 2 बूंद सवेरे 2 बूंद शाम को एसिड फॉस। दोस्तों नाम नोट कर लीजिए। पहले नंबर वाली थी हमारी लाइकोपोडियम, दोपहर में खाना खाने के बाद 2 बूंदें, और दूसरे नंबर पर हमारी एकोनाइट 30 पोटेंसी, सवेरे 2 बूंद शाम को 2 बूंद खाना खाने के बाद। और दोस्तों तीसरे नंबर पर एसिड फाट 30 पोटेंसी में सवेरे शाम 2 बूंदें। दोस्तों ये तीनों दवाई आपको कम से कम 15 से 20 दिन तक लेना है और आपकी जो प्रॉब्लम है बहुत ही जल्द ठीक हो जाएगी। दोस्तों ये जो दवाइयाँ हैं ये आपके शरीर में इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने का काम करते हैं, जिससे आपकी जो प्रॉब्लम है वो बिल्कुल सही हो जाएगी। आशा करता हूँ आपको वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। दोस्तों सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन के बटन को जरूर दबाएं, जिससे हमारे जो भी नोटिफिकेशन होते हैं वो आप तक पहुँच सकेंगे। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।